शेर से शुरू हो रही है कि प्यार इश्क मोहब्बत का अगर यही दस्तूर है, प्यार इश्क मोहब्बत का अगर यही दस्तूर है तो शादी हमें हर हाल में मंजूर है। और जो कविता है उसका शीर्षक है 10 का फेर, क्योंकि इनकी शादी 10 साल कंप्लीट हो चुकी है। तो अब ये शादी जिसकी भी 10 की कंप्लीट हो चुकी हो या होने वाली हो, उन सभी के लिए मैं डेडिकेट करना चाहूँगा पोएम। शादी का पहला साल सर्दी की धूप सा होता है, शादी का पहला साल सर्दी की धूप सा होता है, खुलता है निखरता है एक दूसरे के लिए वक्त लिए होता है। दूसरे साल का वसंत जीवन खुशियों से भर देता है, दूसरे साल का वसंत जीवन खुशियों से भर देता है, परिवार बढ़ता है संसार अपना संपूर्ण कर देता है। तीसरे चौथे साल का आकर्षण अलग होता है, तीसरे चौथे साल का आकर्षण अलग होता है, आपसी समझ बढ़ती है, विश्वास आपस में बढ़ता है। पांचवें छठे साल में स्वप्न साकार होने लगते हैं, पांचवें छठे साल में स्वप्न साकार होने लगते हैं, मोह के धागे हमें परस्पर बांधने लगते हैं। सातवें आठवें साल में जीवन नव स्वरूप में आता है, सातवें आठवें साल में जीवन नव स्वरूप में आता है, प्रेम का अंकुर रिश्तों को पुनर्स्थापित कर जाता है। नवें दसवें साल में विवाह का चक्र समझ आता है, नवें दसवें साल में विवाह का चक्र समझ आता है। जिसने जैसा किया इसमें निवेश वैसा ही फल पाता है, जिसने जैसा किया इसमें निवेश वैसा ही फल पाता है। गिनती बस दस्तक ही होती है, गिनती बस दस्तक ही होती है, उसके बाद तो बस अंक बदले जाते हैं। गिनती बस दस्तक ही होती है, उसके बाद तो बस अंक बदले जाते हैं। जो इन 10 सालों को जी जाए प्रेम माधुर्य जीवन भर पाते हैं। तो इसलिए निश्चित हो शादी के प्रथम 10 वर्ष प्रेम रहे सम्मान रहे, तो इसलिए निश्चित हो शादी के प्रथम 10 वर्ष प्रेम रहे सम्मान रहे, एक दूसरे पर विश्वास रहे, अधिकार रहे, स्वतंत्रता स्वच्छंदता बनी रहे, व्यक्तिगत विकास रहे। जीवन तब बनेगा आदर्श जीवन के 10 साल तक इस नव अंकुर की देखभाल रहे।